व्हाट्सअप गाइस, आज की इस वीडियो में हम इस 3x3 रूबिक्स क्यूब पे कुछ एग्जांपल सॉल्व देखने वाले हैं। इससे पहले भी हमने कुछ एग्जांपल सॉल्व 3x3 बनाया हुआ था, लेकिन वो स्टिकर लेस रूबिक्स क्यूब था। ये स्टिकर्ड वाला रूबिक्स क्यूब है। इससे पहले अगर आपको 3x3 रूबिक्स क्यूब सॉल्व करना नहीं आता, आप उसको सीखना चाहते हैं, तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उस वीडियो का लिंक मिल जाएगा। आप वहां से जाके इसको सॉल्व करना सीख सकते हैं। तो सबसे पहले हम इसको स्क्रैम्बल करते हैं और फिर इस पे कुछ एग्जांपल सॉल्व देखते हैं। हमारा क्यूब स्क्रैम्बल हो चुका है। अब इसको हम सॉल्व करते हैं। थोड़ा सा इंस्पेक्ट कर लेते हैं कि कौन सा पीस कौन सी जगह पर है। तो इंस्पेक्ट लगभग हो चुका है, तो हम इसको स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे हम बॉटम में क्रॉस बनाने वाले हैं, जो कि हमारा क्रॉस बन चुका है। अब हम F12 का यूज करके इसके फर्स्ट और सेकेंड लेयर दोनों एक साथ हम सॉल्व करने वाले हैं, जो कि वो भी लगभग हमारा कंप्लीट होने ही वाला है। हमारा F12 कंप्लीट हो चुका है। अब हम यहाँ पे क्या करेंगे कि लास्ट लेयर येलो ओरिएंट करेंगे और हमारे यहाँ पे क्यूब पूरी तरीके से सॉल्व हो जाएगा। तो फर्स्ट एग्जांपल सॉल्व हमारा हो चुका है। इसके बाद हम यहाँ पे सेकंड एग्जांपल सॉल्व चालू करने वाले हैं। पहले इसको स्क्रैम्बल कर लेते हैं। स्क्रैम्बल हो चुका है। थोड़ा इंस्पेक्ट किया जाए कि कौन सा पीस कहाँ पे है। तो यहाँ पे इंस्पेक्ट हमारा कंप्लीट हो गया है। इसको हम सॉल्व करना चालू करते हैं। हमारे बॉटम में क्रॉस बन चुका है। अब यहाँ पे हम F12 यूज कर रहे हैं। F12 की मदद से फर्स्ट और सेकेंड लेयर दोनों एक साथ सॉल्व करने वाले हैं, जो कि यहाँ पे कंप्लीट भी हमारा होने ही वाला है। कंप्लीट हो चुका है। अब हम यहाँ पे येलो ओरिएंट करने वाले हैं, और जो कि ये भी ओरिएंट हो चुका है। अब यहाँ पे हम एक एल्गोरिथम लगाएंगे और हमारा क्यूब पूरी तरीके से सॉल्व हो जाएगा। तो यह हमारा सेकेंड एग्जांपल भी सॉल्व हो गया। अब हम यहाँ पे हम लास्ट एग्जांपल देखने वाले हैं। क्यूब को स्क्रैम्बल करते हैं और फिर इसको सॉल्व करते हैं। तो हमारा यहाँ पे क्यूब स्क्रैम्बल हो चुका है। थोड़ा इंस्पेक्ट किया जाए और देख लेते हैं ये। तो इंस्पेक्ट हमारा कंप्लीट हो चुका है। इसको हम सॉल्व करना स्टार्ट कर रहे हैं। तो हमारा ये बॉटम में क्रॉस बन गया है। उसके बाद यहाँ पे हम F12 का यूज करके हम सॉल्व करने में फर्स्ट और सेकेंड लेयर दोनों इकट्ठे करने वाले हैं सॉल्व। F12 हमारा कंप्लीट हो चुका है। येलो ओरिएंट करने वाले, कि येलो भी ओरिएंट हो चुका है। अब यहाँ से हम एक एल्गोरिथम लगाएंगे और हमारा ये क्यूब पूरी तरीके से सॉल्व हो जाएगा।
तो यहाँ पे हमने 3 एग्जांपल सॉल्व देखा हुआ है, आपको बताया गया है कि हमने क्या क्या कैसे कैसे किया हुआ है। तो अगर आपको क्यूब डिटेल में सीखना है तो उस वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स मिल जाएगा, आप वहाँ जाके इसको सॉल्व करना सीख सकते हैं। आपको किस टॉपिक पे वीडियो चाहिए कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। फ़िलहाल इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए बाय।